ये गाय बहुत मेहनती है। वो रोज फावड़ा लेकर खेत में काम करती है, गन्ने बोती है और समय पर पानी भी देती है। कुछ ही दिनों में गन्ना बड़ा और हरा भरा होने लगता है। एक दिन कुछ शरारती बंदर खेत में आ जाते हैं और गन्ने को तोड़कर खाने और बर्बाद करने लगते हैं। तभी गाय दौड़ती हुई खेत में आती है और तुरंत पुलिस को फोन करती है। पुलिस आने पर गाय रोते हुए पूरी बात बताती है। पुलिस उसकी बात मानती है और उन बंदरों को पकड़कर उन्हें हथकड़ी लगाकर जेल ले जाती है।